दोस्तों देखो हमारी दीदी हमारे लिए नाशपाती तोड़ रही। देखो ये देखो कितने सुंदर सुंदर नाशपाती, कितने अच्छे हैं ये खूब हो रखा। गांव में रहने का फ़ायदा ही है। देखो ये तो दोस्तों मेरी मेहनत सफल हुई। सच में बहुत टेस्टी होती है सब्जी। हेलो दोस्तों, नमस्कार। शांति मिस चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज सुबह सुबह बहुत जल्दी में मैं एक बहुत ही अच्छी रेसिपी यानी बहुत एक सब्जी ऐसी बनाने वाली हूँ और बहुत कम समय में बनेगी। आप देखो सुबह के नाश्ते में मैं क्या बनाने जा रही हूँ आज। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें ये हरी मिर्च कटी है और प्याज है, लेकिन इसके अंदर में बहुत कुछ है। मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो दोस्तों इस सब्जी के बनाने के लिए मैंने सोयाबीन का इस्तेमाल किया है। सोयाबीन को उबाल लिया गर्म पानी में नमक डाल के, फिर इसको ठंडे पानी से धोकर इसको निचोड़ लूंगी और निचोड़ने के बाद छोटे छोटे पीस करके मैं इसको काटूंगी। और इसमें मैंने शिमला मिर्च, हरी मिर्च, प्याज और कुछ लहसुन की कलियां काटी हैं। बस सब कुछ मैं एक साथ तड़के में जीरा और लहसुन डालने के बाद सारी सब्जियां इकट्ठा डाल दूंगी। मैं इकट्ठा डालने के बाद इसमें स्वादानुसार नमक डालूंगी और नमक डाल के थोड़ा सा हल्दी डालूंगी। बस हल्दी और नमक के अलावा इस सब्जी में कुछ भी तीसरा चीज नहीं पड़ता है। हरी मिर्च मैंने डाली है, अगर बच्चे नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च नहीं भी डालें। 5 मिनट में दोस्तों ये सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। बिना मसाले की सब्जी, इससे अच्छी और इतने कम समय में बनने वाली इतनी सस्ती सब्जी आपको कहीं भी नहीं मिलेगी और बहुत हेल्दी होने वाली है ये। आप देख सकते हैं सोयाबीन बड़ी, कैप्सिकम, टमाटर इसमें पड़ा हुआ है। इसको हिला लिया, उसके बाद इसको कम आंच में ढक के पका लिया। 5 मिनट से ज्यादा नहीं, 6 मिनट नहीं होने चाहिए। बस ये पककर तैयार हो गई है बस। और दोस्तों सब्जी में मैं हमेशा अधिकतर सेंधा नमक का प्रयोग करती हूँ। और इधर आप देख सकते हैं मेरे पतिदेव की पूजा पाठ भी संपन्न होने जा रही है। उसके बाद मैं लगाऊंगी इनके लिए नाश्ता गरम गरम, आज की बनी हुई सब्जी। तो सब्जी मैंने आज महाशय को परोसा है, खाना नाश्ता सुबह सुबह है। कैसी हुई सब्जी? बढ़िया। चलो तो दोस्तों मेरी मेहनत सफल हुई। सच में बहुत टेस्टी होती है सब्जी। और दोस्तों नाश्ता बनाने के बाद मैं अपने घर के पीछे चली गई थी, जहां मैंने क्यारी में सब्जी बोई थी। उस दिन भिंडी, मक्का और ककड़ी के पौधे, छोटे छोटे पौधे उगाए। बड़ा अच्छा लग रहा है दोस्तों देख के, अपनी मेहनत सफल हो गई है। और पड़ोस से दीदी आवाज लगा रही है, जल्दी आओ, पता नहीं क्यों बुला रही है, देखते हैं। दोस्तों देखो हमारी दीदी हमारे लिए नाशपाती तोड़ रही। देखो ये देखो कितने सुंदर सुंदर नाशपाती, कितने अच्छे हैं ये खूब हो रखा है। हाँ क्या है, होशियार है नहीं तो। दोस्तों ये देखो नाशपाती तोड़ने आई और ये कैसा बना रखा कुंडा तोड़ने के लिए, हथियार, नाशपाती तोड़ने वाला हथियार। खूब नाशपाती हुए। दिखाओ मीनू, ऊपर दिखाओ। ये देखा बड़ा है ये दो दाने, ये हो गया ना। गांव में रहने का फायदा ही है। देखो ये दीदी ने दे दिए, पड़ोसी ने, इतने सारे नाशपाती। अब ये मेरी बेटी के लिए फ्रूट टाइम के लिए ठीक होंगे स्कूल में। दोस्तों कहते हैं ना कि जिसकी किस्मत अच्छी होती है उसके पड़ोसी बहुत अच्छे होते हैं। सच में दोस्तों इस मामले में मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझती हूँ, क्योंकि मेरी जेठानियों से लेकर देवरानियों तक जितने भी पड़ोसी हैं बहुत अच्छे हैं, बहुत मददगार हैं, बहुत हेल्पफुल हैं। ऐसे भी मेरी जितनी देवरानी जेठानी है, पूरे गाँव वाले मेरी बहुत ज्यादा मदद करते हैं। तो दोस्तों बिना मसाले की इतनी अच्छी सब्जी, इतनी हेल्दी सब्जी और कहाँ मिलेगी, तो बनाना जरूर। बस 5 मिनट के अंदर आपको इतनी लजीज टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा जरूर बताना। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहो, मस्त रहो, व्यस्त रहो।